ये खर्राटे नॉर्मल लगते हैं ना, पर कभी कभी ये एक लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज के सिम्टम्स भी होते हैं। भाई डरा क्यों रही है? अब कौन सी बीमारी आ गई? स्लीप एपनिया ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें रात में बार बार नींद टूट जाती है, सांस रुक रुक कर चलती है और दिन भर थकान और इरिटेशन रहती है। अच्छा, पर ये इंश्योरेंस कवर करता है क्या? हाँ, मोस्ट हेल्थ इंश्योरेंस प्लान स्लीप एपनिया कवर करते हैं। डायग्नोस्टिक्स लाइक स्लीप स्टडी, स्पेशलिस्ट कंसल्टेशन एंड इवन सीपीएपी का ट्रीटमेंट सब पॉलिसी के हिसाब से कवर हो सकता है। अच्छा, और अगर क्लेम रिजेक्ट हो जाए तब क्या करना चाहिए? तब तुम इंश्योरेंस समाधान को कांटेक्ट करो। अगर तुम्हारा क्लेम जेन्युइन है तो वो तुम्हारी हेल्प करेंगे तुम्हारा राइटफुल क्लेम दिलवाने में।